हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे चैनल मिस्टर होम्योपैथिक में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में, यानी कि सूखी खांसी के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कभी कभी हम लोग बहुत ज्यादा आइसक्रीम या फिर कोल्ड ड्रिंक या फिर बहुत ज्यादा चिल्ड आइटम खा लेते हैं, और बच्चों में तो ये समस्या बहुत आम सी हो गई है। कहीं भी आप दावत में या पार्टी में गए हुए हैं और वहां पे बच्चे आइसक्रीम वगैरह खा लेते हैं तो उनको सूखी खांसी आना शुरू हो जाती है। लेकिन दोस्तों, याद रहे, ये दवा सिर्फ सूखी खांसी के लिए है, जकड़न वाली खांसी के लिए बिल्कुल नहीं। तो दोस्तों, आप अपने बच्चों को या बड़ों को, जिसको भी सूखी खांसी आए या फिर रात में सोते वक्त बहुत ज्यादा खांसी आती है और सोने के बाद नींद खुल जाती है खांसी से और हाथ रख करके खांसना पड़ता हो, यहाँ तक कि खांसते खांसते सीने में दर्द होना शुरू हो जाए, और कभी कभी तो ऐसा होता है कि खांसते खांसते इतनी खराश हो जाती है कि हल्का फुल्का ब्लड भी आ जाता हो, तो दोस्तों इसके लिए आपको जरा भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप अपने नजदीकी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे चले जाएं और उसे ये फोटो दिखा दें। पहली दवा का नाम है ब्राइनिया एल्बा 200 पोटेंसी और दूसरी दवा का नाम है एपिस मेल 200 पोटेंसी। ये दोनों दवा 2 बूंद सुबह में, 2 बूंद रात में टंग डोज पे लेनी है। मैं समझता हूँ 2 से 3 दिन में आपकी किसी भी तरह की सूखी खांसी हो वो पूरी तरह से गायब हो जाएगी और पूरा आराम मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।